दोस्तों, आप देख रहे हैं खूबसूरत सा डेयरी फार्मिंग का निज़ाम जो कि एक खूबसूरत देहात में बनाया गया है। आज मैं आपको इस चीज़ के बारे में थोड़ी सी मालूमात देना चाहूँगा कि इन जानवरों को जो है कौन सा चारा इस्तेमाल किया जाता है और कौन कौन सी जो है खुश्क चारे के अलावा जो है सब्ज़ चारा इस्तेमाल करते हैं। तो बड़ा ही ज़बरदस्त फार्मिंग सिस्टम है। जानवर तो मैं आपको पहले भी दिखा चुका हूँ और इनका जो है नज़ारा भी मैं कैमरे को थोड़ा सा जूम करके मज़ीद आपको दिखा देता हूँ। इस साइड पे ये जो है इनके चारे का निज़ाम है। यहाँ पे जानवर जो हैं आप देख सकते हैं बने हुए हैं। बड़ा ही ज़बरदस्त किस्म का खुला माहौल है, बेहतरीन किस्म का। और जो मैं चीज़ आपको दिखाना चाह रहा हूँ वो ये है कि उस साइड पे जो आप देख रहे हैं इनका घास ग्रीन जो है वो वहाँ पे मौजूद है। थोड़ा सा मैं मज़ीद आगे जाके भी वो आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं नलका लगा हुआ है यहाँ पे, और यहाँ पे इसकी जो है मोटर है और पानी का निज़ाम जो है यहाँ से होता हुआ उस साइड पे जाता है और वहाँ पे तमाम जानवर जो हैं पानी आसानी से पी सकते हैं इस जगह पे। तो इसके अलावा ये जो तालाब आपको नज़र आ रहा है, यहाँ पे जो हैं जानवर गर्मियों के मौसम में आसानी से नहा सकते हैं, पानी भी पीते हैं इस तालाब में और नहाते भी हैं। इस साइड में जो है आपको घास नज़र आ रहा है। ये दिन में 2 टाइम जो है इस चारे को खिलाया जाता है। इस ग्रीन ग्रास का बड़ा ही ज़बरदस्त नज़ारा। ये इस साइड पे भी घास है और इस साइड पे भी जो है इनको सुबह शाम को खिलाया जाता है। ये आप घास जो देख रहे हैं ना, ये जानवर इसे